नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका एनकेडी कंप्यूटर जोन में। जैसा कि आप लोग को पता है कि बीएसएससी का जो है रिजल्ट, मेंस का रिजल्ट पब्लिश हो चुका है, जो कि अब टाइपिंग बाकी रहा है। टोटल जो है पास आउट कैंडिडेट हैं 52,784 कैंडिडेट पास आउट हो चुके हैं। उसमें से जो है अब सारे कैंडिडेट का जो है टाइपिंग होना। उसमें से कुछ कैंडिडेट ऐसे हैं जो कि डिपार्टमेंट के अनुसार से, सीट के अनुसार से जो है फिजिकल टेस्ट के लिए जाएंगे। तो जिनका भी टाइपिंग टेस्ट तैयारी करना है तो मैं उसका जो है फ्री सॉफ्टवेयर के लिए वीडियो बना चुका हूँ। अगर जिनको भी जो इंस्टॉल करना है तो हमारे यूट्यूब चैनल एनकेडी कंप्यूटर जोन पे जा करके जो है फ्री में से डाउनलोड कर सकते हैं। इसके लिए आपको कोई पैसे अमाउंट पे नहीं करना होगा। तो दोस्तों, अगर इस चैनल पे आप पहली बार विजिट करें तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और लाइक करना ना भूलें, ताकि अधिक से अधिक लाभ मिल सके आपको। तो चलिए आपको ले चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पे। वहाँ से आप लोग को दिखाएंगे कि हिंदी का जो है अल्फ़ाबेट क्या है और किस प्रकार आप जो इसे मेमोराइज करेंगे। इसको मेमोराइज करने के बाद जो है बिल्कुल ईजिली जो है अपना टाइपिंग स्पीड से इंक्रीज कर सकते हैं। और मुझे 100% श्योर है कि आप जो है बीएसएससी का टाइपिंग क्वालिफाई कर सकते हैं। तो चलिए आपको ले चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पे। तो चलिए हम लोग आ चुके हैं कंप्यूटर स्क्रीन पे। यहाँ पे देखेंगे कि टाइपिंग का जो है टोटल भागों में बांटा गया है। WPM मतलब हो गया वर्ड पर मिनट। अगर आपकी स्पीड जो है 1 से लेकर के 14 के बीच में है तो आपका जो है स्पीड ठीक नहीं है, पुअर है, मतलब ठीक नहीं बोला जा सकता है। अगर वही आपका टाइपिंग स्पीड जो है 15 से लेकर के 19 के बीच में है तो फेयर है, मतलब ठीक ठाक बोला जा सकता है। अगर वही आपका स्पीड जो है टाइपिंग स्पीड 20 से लेकर के 29 तक है तो अच्छा बोला जा सकता है। अगर आपका स्पीड 30 से 34 के बीच में है तो बहुत अच्छा बोला जा सकता है। अगर आपका स्पीड जो है 35 से अबव है तो एक्सेलेंट बोला सकता है। तो मेरे प्यारे साथियों, टाइपिंग की स्पीड जो है 35 से अबव है तभी मान के चलिए कि आपका रिजल्ट हो पाएगा। क्योंकि बेसिकली क्या होता है, आपका घर पे जो है टाइपिंग कर रहे हैं या कोचिंग में टाइपिंग कर रहे हैं तो 35 से अबव है। जब वहाँ टाइपिंग टेस्ट हॉल में जाएंगे तो वहाँ पे आपका ऑटोमेटिक क्या होगा, 5 से 10 जो है टाइपिंग स्पीड डिक्रीज कर जाएगा। वो घर में आप 40-45 में आ रहे हैं तो वहाँ जाकर के 35 हो जाएगा। इस प्रकार वहाँ पे जो है डिक्रीज करता है। अब चलिए हम लोग कुछ जो है हिंदी फाउंड देख लेते हैं। तो जब भी आप टाइपिंग करेंगे कोशिश करेंगे रेमिंगटन गेल में ही टाइपिंग करें, क्योंकि मैक्सिमम जो टाइपिंग होता है वो रेमिंगटन गेल में ही होता है। तो ये हिंदी का जो है टाइपिंग फॉन्ट है। कौन सी इंग्लिश अल्फाबेट से कौन सा इंग्लिश टाइपिंग होता है, ये जो आप देख पा रहे हैं हिंदी कीबोर्ड विदाउट शिफ्ट बटन। ये जो कीबोर्ड है बिना शिफ्ट बटन प्रेस दबाए अगर प्रेस करेंगे सबकी तो ये सब हिंदी, ये सब जो है वर्ण आपका जो है टाइप होगा। लेकिन अगर वही आप शिफ्ट प्रेस करके जो है आप ये सब बटन प्रेस करेंगे, शिफ्ट प्रेस करके ये सब बटन प्रेस करेंगे तो फिर ये सब हिंदी वर्ड वाला जो है टैब्ड होगा आपके कंप्यूटर में। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर इसका पीडीएफ आपको चाहिए तो आप जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स से आप जो है वहां से ले सकते हैं। अदरवाइज जो है इसके पहले मैं वीडियो बना चुका हूँ इस सॉफ्टवेयर का। अगर वो वीडियो आप नहीं देखे होंगे तो कृपया उस वीडियो को देख लें, वहां से आप डाउनलोड कर करके जो है पीडीएफ जो है आप खुद अपना कंप्यूटर में ले सकते हैं और इंग्लिश या हिंदी टाइपिंग ना कोचिंग या ना क्लास की हुई। तो दोस्तों हमेशा ही ध्यान रखें, बिल्कुल बहुत लंबे समय के बाद जो है मेंस का रिजल्ट आया है। जो वैकेंसी 2014 में आया है 21 में जाकर के मेंस का रिजल्ट हुआ है। आप 100% कोशिश करें कि इस बार जो है टाइपिंग एग्जाम क्वालिफाई कर सके आप लोग। तो इसके लिए मैं वीडियो बनाते रहूंगा, आप लोग को डेली अपडेट देते रहूंगा। और आप लोग को किसी तरह कोई कंसर्न आता है तो मुझे आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। और हाँ दोस्तों, इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें ताकि जो है प्रत्येक भी एसएससी कैंडिडेट को मालूम चल सके और इसका लाभ उठा सके। जय हिंद, वंदे मातरम।